बारिश हो रही थी। ठंडी हवाओं के बीच एक छोटा कुत्ते का बच्चा सड़क किनारे भीगता हुआ बैठा था। अपनी मां से बिछड़ जाने के कारण वह डर के मारे रो रहा था। तभी वहां से गुजरते हुए छोटे बच्चे राजू की नजर उस कुत्ते के बच्चे पर पड़ी। राजू का दिल पिघल गया। वह उसे प्यार से उठाकर अपने घर ले आया। घर पहुंचकर राजू ने पहले उसे सूखे कपड़े से पोंछा, फिर एक कटोरी में गुनगुना दूध डालकर उसे पिलाया। दूध पीते ही कुत्ते के बच्चे की आंखों में चमक आ गई। कुछ ही देर में वह कुत्ते का बच्चा खुशी से राजू के साथ खेलने लगा। बारिश की उदासी अब दोस्ती और प्यार में बदल चुकी थी। संदेश: दया और प्यार से किसी की दुनिया बदली जा सकती है।